आज बाहर का वेदर इतना मस्त है ना, मस्त ठंडा ठंडा वेदर, और साथ में है गर्मा गर्म कॉफ़ी। ये जस्ट मैंने अभी बनाया, और साथ में देखो ये रहा मेरा इवनिंग स्नैक्स। अब इतने सारे जंक फूड नहीं खाना चाहिए, बट क्या करूँ, शाम होते मुझे कुछ खाने का मन करता है तो खा लेते हैं। बारिश हो रहा है बाहर, अभी तो नहीं हो रहा है फिलहाल, बस सुबह हुआ था। अभी ठंडा ठंडा वेदर है ना, कॉफ़ी पीने में मस्त लग रहा है। मैं कब से टीवी ऑन करूँ या पता नहीं इसको क्या हो गया, ऑन ही नहीं हो रहा है। तो मैं मस्त इंजॉय करूँगी, और कॉफ़ी के साथ ना केक बहुत टेस्टी लगता है खाने में। आप लोग ट्राई करके देखना, बहुत मस्त होता है। और ये वाला केक भी ना 5 रुपये करके मिलता है, ये मस्त होता है। साथ में कॉफ़ी।